अगर आप पर कोई डॉग हमला कर दे तो उनसे कैसे बचे। नंबर 1, आप दौड़ रहे हो और आपके रास्ते में कोई कुत्ता दिखाई दे तो आप धीरे हो जाए या फिर एक जगह पर खड़े हो जाए। अगर आप उसके सामने से तेज दौड़ोगे तो वो आपको खतरा समझ लेगा। एक जगह खड़े होने से आपका या कुत्तों का डर निकल जाएगा। ऐसा करने से कुत्तों की दिलचस्पी आपसे निकल जाएगी, फिर आप आराम से दूर जा सकते हो। नंबर 2, डोंट मेक आई कॉन्टैक्ट। कुत्तों से आंखें मिलाना उन्हें और गुस्सा दिला देता है। यही कारण हो सकता है कि वो आप पर हमला कर दे, इसलिए कभी भी कुत्तों की आंखों में आंखें ना मिलाएं। नंबर 3, अगर आपके हाथों में कोई चीज़ हो तो उसे किसी और दिशा की ओर फेंक दे। ऐसा करने से उनका ध्यान भटक जाएगा। अगर आपके पास कुछ भी ना हो तो आप ज़मीन से उठाकर भी फेंक सकते हो। बस आप इतना ध्यान रखना कि उसे जितना हो सके उतना दूर फेंक।